दोस्तों ये प्लास्टर हो रहा है यहाँ पे। ये प्लास्टर करने से पहले हमें ध्यान रखना है कि ये जॉइंट्स पे जो स्लैब और ब्रिकवर्क का जॉइंट्स है यहाँ पे, ये पूरी जालियाँ लगाई हुई हैं हमने यहाँ पे। ये कॉलम के साथ जो ब्रिकवर्क है यहाँ पे जाली लगाई हुई है। ये जाली यहाँ पे होनी चाहिए, बहुत ज़रूरी है जाली। जाली ना होने की वजह से बाद में क्रैक प्रोवाइड हो जाती है, जो बाद में बहुत दिक्कत होती है इनको रिपेयर करने में, और रिपेयर भी नहीं होते। तो ध्यान रखिए, जॉइंट्स पे हमेशा जाली लगानी है।